नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुनील पाल और एक ऐसे राइटर से आज आपको मिलाने के लिए जा रहा हूं जो दुनिया का बहुत बड़ा राइटर हो सकता था लेकिन है नहीं। तो दोस्तों क्यों नहीं, आइए जानते हैं उन्हीं की जुबानी। नमस्कार। मैं दुनिया का सबसे बड़ा राइटर हो सकता था, हुआ नहीं जी, क्योंकि दुनिया को समझ नहीं है राइटर इज ऑलवेज राइट। वो सच्चाई लिखना चाहता, तुम्हें सच्चाई पसंद नहीं है। राइटर इज ऑलवेज राइट। इस वक्त मैं राइट हूं, तू लेफ्ट बैठा है। लेफ्ट। मैं नॉर्मल राइटर नहीं हूं, मैं फाइटर राइटर हूं। राइटर फाइटर हूं। मैं उस जमाने से ट्राई कर रहा हूं जब ब्लैक एंड व्हाइट का जमाना था। तो मेरी इच्छा थी मैं उस वक्त ऐसा कलरफुल लिखूं, लेकिन मेरी जिंदगी बेरंग हो गई है। राइट वाइट बन के रह गया मैं। राइट वाइट। तो मैं जहां तक जानता हूं रियाज इंडियन साहब कि आज से 40 साल पहले जब मैंने आपको देखा था तो आपका वजन करीब तब से कम 40 किलो घट गया है। क्या वजह है? क्यों नहीं घटेगा? ये डाइटिंग की वजह से नहीं हुआ है, ये राइटिंग की वजह से हुआ है। कभी काम ही नहीं मिल रहा। जिस ऑफिस में चला जाऊं लोग कहते हैं भाईजान आपका इस प्रोजेक्ट में कोई काम नहीं है, अगले प्रोजेक्ट तक आप वेट करो, अगले प्रोजेक्ट तक वेट करो। 40 प्रोजेक्ट 40 सालों से मुझे वेट करवा रहे हैं और 40 किलो मेरा वेट कम हो गया। नहीं होगा वेट। मेरे जितने सामने के जितने लौंडे आए थे राइटर बनने के लिए वो सब आगे बढ़ गए, वो सब आगे बढ़ गए। अब उनकी नजर में भी मेरा वजन कम हो गया। तो सबके सब आगे आपसे बढ़ गए। है ना? काम मिलता था राइटिंग का कहीं कहीं, हॉरर फिल्म में मिला था। अच्छा हाँ, मैंने सुना था हॉरर फिल्म में मिला था ना, तो आपने किया नहीं मेरे ख्याल से। भाई देखो, वो धार्मिक काम है जी, और जो राम से की तरफ से मिले वो शैतान का काम है, भूत का काम है। भूत का काम है, बिल्कुल। अब वो फिल्म करने में मुझे प्रॉब्लम नहीं है, हालांकि राम से ब्रदर्स ही है, मेरे भाई है। और उनकी फिल्मों में आत्मा होती है, उन्हीं की फिल्में होती है जिनमें आत्मा होती है, जिनमें रूह होते हैं। क्या बात है। लेकिन मैंने मना क्यों किया? हाँ, जब ये ब्रेक मिला तो मना क्यों किया? हॉरर फिल्म में वो चाहते थे कि मैं घोस्ट राइटिंग करूं। घोस्ट राइटिंग? हाँ, मुझे मेरे मुंह पे कह रहे कि सर आप घोस्ट राइटिंग कीजिए, आपकी शक्ल भूत की तरह है। ऊपर से मैंने कहा पेमेंट क्या दोगे? बोले पेमेंट नहीं देंगे, हम आपको उसमें मेन विलन का रोल देंगे। अब राम से की फिल्म में मेन विलन कौन होता है? भूत ही तो होता है। भूत होता है, बिल्कुल सही बात। मुझे भूत का रोल देना चाहते थे, इसलिए मैंने मना कर दिया। हाँ, देखो क्या है, बड़ा दुख होता है राइटर के साथ में जो कुछ हो रहा है। राइटर प्रोड्यूसर को प्लॉट देता है, उस प्लॉट पे फिल्म बनती है, बिल्कुल। लेकिन हम आज तक किराए पे। आज तक किराए पे? यहाँ हाँ, हमारा कोई प्लॉट नहीं है कहीं पर। कहानी चुरा लेते हैं, कहानी चुरा लेते हैं और हमें कुछ नहीं मिलता। तो कहानी चुरा कैसे लेते आप? उसका रजिस्ट्रेशन करके कहानियां सुनाया करें ना। अब तो मुंह खोल रहे तो बता रहा हूं मैं। ये जो मुगले आजम है, हाँ, मेरी कहानी। मुगले आजम दिलीप कुमार साहब वाली? मेरा नाम नहीं दिया। 12 राइटर थे उसमें, 13वां राइटर मैं था, लेकिन मेरा नाम इसलिए नहीं दिया। ये बोतल आज मुझे नफरत है इससे। पहले मैंने उनको मुगले आजम की कहानी लिख कर दी। अच्छा हाँ, बिल्कुल मैंने लिख कर दी। जी जी। बदले में उन्होंने मुझे ये बोतल भर के लिख कर दी, लिख कर। अच्छा। और फिर मेरी कहानी किसी और के नाम से लिख कर दी। ओहो, लिख कर दी। कर दी। कौन था वो लिख करने वाला? कौन मलिक था? मैं देख रहा हूँ वो लिख की वजह से मैं आज तक क्लिक नहीं कर पाया। कोई अच्छा बड़ा मौका मिला था मुझे, मुगले आजम बन गई, मैं पागले आजम बन के घूम रहा हूँ। तो जहां भी गया आपके साथ चीटिंग ही होता रहा? चीटिंग? सोशल मीडिया का जमाना है। हाँ। कुछ चीजें अच्छी लिखता हूँ, डाल देता हूँ जी। सोचता हूँ कि मेरी शायरी लोगों को पसंद आएगी, याद दिलाएगी गालिब की।
लेकिन पूरी पीढ़ी ने मुझे गाली बकी। तो बीच में आपने तो शायरी भी लिखना शुरू कर दिया था। हाँ, तो शायरी भी आप बहुत से आप लिख रहे थे ना। उसका भी एक लंबा किस्सा है। तुम्हारे पास टाइम है? हाँ, टाइम क्या, हमारी ऑडियंस जानना चाहती है कि भाई क्या बात है जो आपके आने वाले, आपके पीछे आने वाले आपसे आगे निकल गए, आप वही वही। बहुत सारे हैं किस्से, हम सुनाए किस किस्से? इसको सुनाइए, सब आपको सुन रहे हैं, आपकी ऑडियंस। जब मैं शायर बना, हाँ, फिल्मों में जब मैं स्टोरी सुनाता था तो लोग कहते थे कि मजा नहीं आया। प्रोड्यूसर का डायलॉग होता है, मजा नहीं आया। शेर लिखा तो लोगों ने कहा मजा आज नहीं आया। अच्छा, मजा आज बहुत बड़े शायर। एक प्रोड्यूसर ने तो मुझे मेरा शेर सुनकर कह भी दिया, अच्छा, कि तुम शायरी की दुनिया में इकबाल की तरह हो। मैंने कहा इकबाल साहब का तो बड़ा नाम है। बाद में पता चला कि मुझे वो कह रहे कि इकबाल की तरह हो, तुम कुछ नहीं हो, ऐसा मुंह पे जलील की। अब एक दिन मैं मुशायरे के शेर पढ़ रहा था स्टेज पर। अच्छा। पीछे एहसान कुरैशी मुझसे कह रहा है कमाल का शेर, कमाल का शेर, कमाल का शेर, कमाल का शेर। मुझे लगा तारीफ कर रहा होगा। हाँ, तो तारीफ ही तो है। नहीं, वो मुंह पे कह रहा था कि जो तू शेर सुना रहा है कमाल के, कमाल जलीलवादी। मेरे मुंह पे मुझे चोरी का इल्जाम लगाते हैं, जबकि कमाल मेरे से सुनाता है। इस तरह से धांधली हो रही है स्टेज पर, यहां पर वहां। और ऊपर से आदमी जब शायर बनता है तो क्या करता है कि अपने शहर का नाम लगा देता है ताकि खुद आगे ना बढ़े, शहर भी आगे बढ़े। ये कि मेरा इमोशन गलत था क्या? नहीं, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, आपके अच्छे विचार हैं। तो पूरा लखनऊ शहर, हाँ, क्योंकि मेरा नाम तब रियाज लखनवी था। हाँ, सॉरी, मैं सवाल करने वाला था। जैसे ही मैंने अपने शेर सुनाने शुरू किए, हाँ, पूरा लखनऊ शहर मेरे घर के सामने आ गया। इतना अच्छा सुनाया आपने? जहाँ मैं किराए पे रहता था, वो किराए का घर भी मुझे लखनऊ की मुझे छोड़ना पड़ा। ओह, क्या हुआ? वो सब के सब आ गए, बोले भाईजान रियाज, मेरा पूरा नाम मुझे लखनऊ। बोले नहीं, उसी के लिए तो आए। आप अपनी जिंदगी में शेर लिखिए, गीधड़ लिखिए या अपनी शक्ल का बंदर लिखिए, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। कोई प्रॉब्लम, जो भी है आपके अंदर लिखो, कुछ नहीं है ना। आप अपने काम में बनिए माहिर, आप बनिए आनंद बख्शी, समीर या साहिर। वाह, क्या बात है। ये उनका शेर था। अच्छा। तो मैंने कहा फिर आपको प्रॉब्लम क्या है? बोले बस आप जो शेर सुनाते हैं वो सुनाइए, लेकिन आपके नाम के साथ में ये शहर का जो नाम है लखनऊ, वो निकाल दीजिए। मैंने कहा यार गौहर कानपुरी, शकील बदायूं, सभी जोड़ते हैं, हसरत जयपुरी, ये सब लोग तो शहर का नाम लगा रहे, तो मैंने लगा क्या प्रॉब्लम है? हाँ, प्रॉब्लम कुछ भी नहीं, कुछ तो जवाब दिया होगा उन्होंने। मैंने कहा क्या प्रॉब्लम है? तो वो कहते हैं, बोले भाईजान आपके हमने शेर सुने, बहुत जलील हुए हम लोग, और अब हम चाहते हैं कि दुनिया में आप अपने शेर व शायरी के जरिए खुद अकेले जलील हो जाएंगे, पूरे शहर को जलील मत कीजिए। खुद आया, अपने नाम से लखनऊ का नाम निकाल दीजिए। निकाल दिया, अच्छा। तो उसके बाद आपने रियाज इंडियन लगाया। क्या बात है, क्या बहुत अच्छा। इसके बाद तो कहीं शो अच्छा मिला होगा, आपने कहीं मुशायरा वगैरह? सच बोल दूं? सच, देखिए पब्लिक है, ये जनता है आपकी, और वो सच सुनना चाहती है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, बिल्कुल। लेकिन बहुत बड़ा अपमान हुआ हमारा, क्योंकि हिंदुस्तान ये जब नाम रखा तो मुझे पाकिस्तान से फोन आया। हाँ, लेकिन मैंने हिंदुस्तान, तब वहां पर नवाज शरीफ वजीर आजम थे। हाँ, नवाज शरीफ साहब का फोन आया कि मियां रियाज, आपकी बहुत अच्छी शायरी है, वाह, और आपका नाम रियाज है, मेरे को अच्छा लग रहा है। हम पाकिस्तान की तरफ से, भले आप इंडिया में जी, हम आपको पाकिस्तान की तरफ से, पूरे पाकिस्तान की तरफ से तमगाए इम्तियाज देना चाहते हैं। मतलब वहाँ का बड़ा ऑस्कर अवार्ड जैसा है। अच्छा, तमगाए इम्तियाज देना चाहते हैं। क्या बात, आप बहुत खुश हो गए होंगे। मैंने कहा चलो हिंदुस्तान में नहीं, पाकिस्तान में मेरे शायरी की कदर हो रही है। मैंने कहा जनाब आप मेरी शायरी की इतनी कदर करते हैं?
तो जवाब में उन्होंने कहा नहीं, कदर तो इतनी नहीं कर रहे आपकी, लेकिन आपकी शायरी सुन के लग रहा है कि शायरी के जरिए ही सही आप इंडिया का नाम खराब कर रहे हैं। क्या बात, रियाज इंडियन नाम रख के जी। तो हमें बड़ी खुशी हो रही है ओह, कि आप हो ऐसे हिंदुस्तानी, तो खुश होकर अवार्ड देना चाहते हैं पाकिस्तान। ओह, मतलब इस इतना लालच था इसमें। हाँ, वो तो यहाँ भी लालच। तमगाए इम्तियाज। इम्तियाज, वाह वाह। तो इस तरह से हमारे जीवन में बहुत सारी बातें आई, जैसे उन्होंने गाने लिखे। हिंदुस्तान में भी कहीं आपको ब्रेक मिला था मुशायरा पढ़ने का, तो वहाँ काफी मुशायरा, काफी धूमधाम हुई थी। लास्ट में कि स्टेज कैसे गिर गया था? स्टडी करके आया है तू। हाँ, थोड़ा बहुत बहुत स्टडी करके आया है। देखिए क्या है, अनपढ़ जाहिल पत्रकारों से तुम्हें मिलता ही रहता है, पहला पढ़ा लिखा बंदा है। शुक्रिया। देखिए जी, रियाज इंडियन जब मैंने नाम रखा जी, तो पाकिस्तान से मुझे एक मुशायरे का बुलावा आया। वाह, अच्छा, जी जी जी। मैं गया वहां पर। जी। तो 2 दिन मैं वहां पर वजीर आजम साहब के एक खास बहुत बड़े गजल गायक हैं, अच्छा। उनके घर पर रुका जी। बड़ा खुश हुआ मैं कि उन्होंने अपने घर पे ही रखा, बड़ी बात है। नहीं, उन्होंने कहा कि देखिए ये मेरा इतना बड़ा बंगला है, लेकिन यहाँ पे एक स्पेशली रूम है जिसका नाम है, ये रियाज का रूम है। सिंगर था वो, रियाज का रूम। तो मैंने कहा भाई मेरे नाम का रूम? नहीं, रियाज मतलब प्रैक्टिस कर रहा हूँ। ओह, लेकिन तीसरे दिन मुझे उस घर से भागना पड़ा, क्योंकि मोटा गेंडा गायक कव्वाल, हाँ, अदनान सामी, अदनान सामी का चाचा, अभी अदनान सामी कहूंगा, अदनान सामी का चाचा, अच्छा। उससे भी बड़ा गेंडा मोटा, वो किसी को फोन पे कह रहा था कि मैं बहुत देर से रियाज पे नहीं बैठा, आज मैं सारा दिन रियाज पे बैठूंगा। क्या बात है। मैंने कहा अगर तुझे भगाना है तो मार के भगा झापड़, मुझे क्यों बनाना चाहता है पापड़। बिल्कुल सही। तो मैं दरिया पार करके गया। अच्छा, दरी जो बिछी थी, तो दो दरिया बिछी थी, पार करके भाग गया मैं। अच्छा, मुझे लगा मेरा 7 समुद्र पार तो गया, दरिया भी पार करके जाऊंगा, भाग गया वहां से। लेकिन तुम्हारी बात सही है, पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा मुशायरा हुआ। जी। पाकिस्तान की ही नहीं, पूरी दुनिया के बड़े बड़े शायर वहां पर, 2 बड़े शायर आए। काफी चर्चा मीडिया ने। जी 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 जी। तो कराची में जी, एक दिन अमेरिका के बहुत बड़े शायर आए, वो अपना शायरी पढ़कर लाखों लोगों की भीड़, बहुत पैसा कमाया उन्होंने। दूसरे दिन इंग्लैंड से कोई शायर आए, बहुत पैसा कमाया। तीसरे दिन उन्होंने पाकिस्तान में मेरा प्रोग्राम रखा शायरी का। अच्छा, वो तीसरे दिन आपका, ओके। तो मैं भी हैरत में आ गया, इतने बड़े बड़े शायरों के बाद मेरा प्रोग्राम पूरी दुनिया मुझे देखना चाहती है, पाकिस्तान मुझे देखना चाहता है, क्या वजह है वजीर आजम साहब? तो उन्होंने कहा देखो भाई, बहुत बड़ी बात है। लेकिन फिर मुझे चुपके से वजह पता चली, मैं उल्टे पैर भागा वहां से। वजह पैर भागे? वजह ये थी कि बोले देखो भाईजान, झूठ नहीं बोलूंगा, जब अमेरिका का शायर आया, हमारा लाखों का खर्चा हो, लेकिन हमने करोड़ों कमाए। करोड़ों। लंदन का आया सेम। आपका प्रोग्राम इसलिए रख रहे हैं तीसरे दिन, क्योंकि हमें अब स्टेज तोड़ना है। स्टेज तोड़ने से आपके प्रोग्राम का क्या मतलब है? स्टेज को तोड़ने का जो खर्चा है वो 5 लाख का था। 5 लाख। तो उन्होंने कहा कि आप 50,000 में आ गए, अब आपकी शायरी सुनकर लोग पहले आपको तोड़ेंगे, फिर स्टेज को तोड़ेंगे। तो आपके प्रति इतना कॉन्फिडेंस उन लोगों को? तो स्टेज को डिसमेंटल करने के लिए हिंदुस्तान से इस मेंटल को बुलाया गया था। तो इस तरह से भी हमारे साथ में आसार हो जाते हैं। काफी पॉलिटिक्स होती रही, पॉलिटिक्स होती है। खैर, ऊपर वाले पे भरोसा रखिए, अल्लाह पे भरोसा रखिए, आज नहीं तो कल। जावेद साहब, हाँ, जावेद साहब बहुत बड़े शायर। देखिए, शायद गुर्बत का मारा होता है। हमारे पास मीटर तो होता है, लेकिन बिजली नहीं होती घर पे। घर में बिजली नहीं होती, मीटर पे हम लिखते फिरते हैं, ठीक है। दोपहर में लिखते पढ़ते, लेकिन दोपहर में खाने का प्रॉब्लम होता है। हमारे गानों में सिंगर तो अच्छी जगह लेते हैं, हमारे पास कोई जगह नहीं होती।
क्लासिकल सिंगर को मैंने गाना लिख के दिया, उसने हरकत ली, उसकी तो बरकत हो गई, हम कुछ नहीं कर पाए। बस अपने तो जावेद साहब का एक किस्सा सुनाकर मैं इस आपसे इजाजत लूंगा। ठीक, जावेद साहब का कौन सा किस्सा? उनकी कोई फिल्म लिखी है आपने? ना, गाने लिखे? मैंने जावेद साहब से कहा अच्छा। कि जावेद साहब, मैं जो कुछ भी शेर व शायरी सुनाता हूँ, जो कुछ भी लिखता हूँ, वो आप ही की वजह से लिखता हूँ। वाह, ये तो आपका बड़प्पन है। आजकल कहाँ कोई बताता है कि आपकी वजह से लिखता हूँ। क्योंकि जावेद साहब बहुत ही ग्रेट राइटर, बहुत ग्रेट। बॉलीवुड का 2 टाइप का गाना इन्होंने लिखा, सबसे कम मुखड़े वाला और सबसे बड़े मुखड़े वाला। सबसे बड़ा मुखड़ा, एक लड़की को देखा, 8-10 लाइन वाला मुखड़ा था। जी, और सबसे कम मुखड़ा जिससे इनका राइटिंग का सिलसिला शुरू हुआ था, जी। नीला आसमां सो गया, बस इतना ही मुखड़ा। तो ऐसे 2 मुखड़े लिखने वालों को जो मैंने देखा, तो उनकी सूरत पे मैंने ये कह दिया कि मैं आपका फैन हूँ, मैं हर मुखड़ा आपको देख देख के लिखता हूँ, आपका मुखड़ा मुझे बहुत इंस्पायर करता है। जावेद साहब, आप मेरे उस्ताद हैं, आप मेरे गुरु हैं। तो जावेद साहब उठ के गए बख्शिश लेने के लिए। हाँ, और अलमारी से मेरे लिए 20,000 रुपये लेकर आए। मैं बख्शीश को देख के आनंद में आ गया, अपने आप को आनंद बख्शी समझने लगा। मतलब पहली बार आपको अपने काम का पेमेंट मिला। तो का शुक्रिया उस्ताद, मैंने आपसे सीखा, आपको देखा और आप मुझे इनाम दे रहे हैं, शुक्रिया साहब। तो जावेद साहब ने क्या कहा, उन्हीं के अंदाज में कहूँ। हाँ, इरशाद। भाई देखिए, जहाँ तक मेरी मालूमात है, तुम जो भी लिखते हो इसमें मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं है, मगर इनाम मैंने इसलिए नहीं दिया। भाई सही चीज हो तो जावेद मियाँ दाद देगा और गलत चीज हो तो जावेद मियाँ डांट देगा। तरीका ये अपने आप, जहाँ तक मेरी मालूमात है, मैं तुम्हें ये 20,000 रुपये इसलिए दे रहा हूँ जितने जल्दी हो सके तुम्हें शेर व शायरी की दुनिया छोड़ दो, बल्कि दुनिया ही छोड़ दो। मैंने कहा ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जिस टाइप के ज़लील शेर तुमने सुना है और तुम दुनिया को कहते फिरते हो कि जावेद साहब मेरे गुरु है, उस्ताद है, इनसे मैं इंस्पायर हुआ हूँ, ये खुदा के लिए ना कहे तेरी दुकान चल नहीं रही है तो साले मेरी भी दुकान बंद करवा देगा। अब इससे पहले कि तुझे फेंक के मारो पत्थर या पटक पटक के मारे जावेद अख्तर या गिरा गिरा के मारे फरहान अख्तर, निकल जा इस प्रोफेशन से, निकल जा, बल्कि कहीं से भी तुम निकल बस। तो मतलब वो काम के लिए नहीं, वो निकालने के लिए 20,000 रुपये थे। उन्होंने कहा कि दुनिया को मत कहना कि मैं तेरा गुरु हूँ, ओहो, यार तेरी दुकान तो चल नहीं रही, मेरी दुकान बंद करा देगा। इस तरह से हुआ है। सुनो, इसमें कुछ बर्बाद हो जाएगा। इसमें देखिए, उसका जुगाड़ करेंगे। जाने पोकड़ में ही तुम इंटरव्यू लेते हो। नहीं, इंटरव्यू ले, इसमें कुछ इंटरव्यू करो, कुछ बदबूदार कोई चीज डाली। ये तो डालेंगे ही, भरेंगे, और जुगाड़ कर तैयार हो रहा है। तो और कोई घटना ऐसा जो हम नहीं जानते, हमारी पब्लिक नहीं जानती, आप बताना चाहें तो बहुत अच्छा हो। बस ये कि अब इस वक्त जो लोगों की जो मसले हैं जी, पहले तो हमारी मसले ये थी रोटी कपड़ा और मकान, लेकिन आजकल का जो मेरा मसला है जी, वो है शेयर, लाइक्स और कमेंट्स। ये तुम करवा दो अच्छा, तो शायद ये अगर आपने करा तो समझ जाओ कि इस गुर्बत में मेरा पेट भरा। वाह वाह वाह। और आखिरी शेर सुना देता हूँ, इरशाद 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 पब्लिक कि गुर्बत के जमाने में जी, जो वड़ा पाव खाते हैं, गुर्बत के जमाने में जो वड़ा पाव खाते हैं, वाह क्या बात। अच्छा वक्त आने पे साले वही बड़ा भाव खाते हैं। ओहो, क्या बात है। जितने हमारे चेले जो अब कमाने लगे हैं जी, अब साले वही हमारे पास कम आने लगे हैं। और एक शेर और करूंगा, इरशाद इरशाद, हर शख्स अपने गम में खोया है, जिसे गम नहीं वो कब्र में सोया है। ओहो, चलो मेरे कब्र में सोने का वक्त आ चुका है, मैं जिंदा थोड़ी हूँ, मैं शर्मिंदा से मर चुका हूँ। खुदा हाफिज, मिलते हैं सीधा ऑफिस।